हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल लाइफ स्टाइल विद सैम। सो गाइस, मैं आज आपके लिए एक और वीडियो लेकर आई हूँ। वो है हिचकी चैलेंज। मैंने लास्ट भी वीडियो बनाई थी, लास्ट टाइम भी। मैंने उस टाइम मैगी खाई थी और मैंने बहुत तेजी से खाई थी, बहुत स्पीडली खाई थी और मुझे हिचकी नहीं आई थी। तो आज मैं फिर से ट्राई करती, क्योंकि मेरे कुछ व्यूअर्स हैं, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं, उन्होंने मुझे कमेंट किया कि दी आपकी हिचकी देखनी ही है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं दोबारा से ट्राई करूं, क्या पता आज मुझे हिचकी आ जाए। पर आज मैं स्लो स्लो खाऊंगी, क्योंकि लास्ट टाइम 2 बार मैंने वीडियो बनाई, बहुत फास्ट खाया तो नहीं आई। तो आज स्लो खा के देखती हूँ। तो चलिए गाइस, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। होप सब लोगों को पसंद आए। और अगर लास्ट वीडियोस आपने नहीं देखे हैं, फर्स्ट टाइम आप चैनल पे विजिट कर रहे हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करना मत भूलिएगा और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेंगे और आप लोग मेरी वीडियो को देख सकेंगे। गाइस, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोगों के कमेंट्स आते हैं, आप लोगों को इतना प्यार मिलता है। थैंक यू सो मच गाइस। आपको होप सो आज की वीडियो भी पसंद आएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, ये मैंने गर्मा गर्म मैगी बना ली है। एक बात और शेयर करूंगी, मुझे मैगी बहुत पसंद है और मेरी बहुत फेवरेट है। लास्ट टाइम मैंने बहुत स्पीडली खाई थी, आज मैं स्लो स्लो खाऊंगी। पर गाइस, इसमें मैंने काफी स्पाइसेस डाली हुई है ताकि तीखी हो जाए, ताकि मुझे हिचकी आ सके। मैं खुद चाहती हूँ देखना कि हिचकी आनी ही चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में तो आनी चाहिए। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो चाहते हैं कि मैं हिचकी आए मुझे खाने के बाद। और मैं चैलेंज जीतू, मैं खुद चाहती हूँ। इसलिए मैंने आज खाना भी नहीं खाया। आज मैंने मैगी बनाई खाई। मैंने कहा आज ये चैलेंज करके ही रहूंगी। मिर्ची स्टार्ट होगी लगनी। मैं रेड चिली कम खाती हूँ, मैं ग्रीन चिली थोड़ा खा लेती हूँ, पर इसमें रेड चिली बहुत ज्यादा डाली है। ग्रीन भी मैं वो खाती हूँ जो गाइस दो थोड़ी तीखी कम आती है। दो तरह की आती है ना, इसमें तीखापन कम होता है, मैं वो खाती हूँ। अब लगने लगी स्टार्टिंग में नहीं लग रही। ऐसा लगा से मुझे हिचकी आने वाली है, ऐसा लग रहा है। मुझे मैगी बहुत पसंद है, पर मैं चैलेंज को बनाने के लिए थोड़ा स्पीड से खा रही हूँ। मतलब बहुत तो नहीं, पर मेरे को टेस्ट नहीं आ रहा बिल्कुल जो एक्चुअल आता है मैगी खाते हुए। पर मैं चाह रही हूँ एटलीस्ट यार ये चैलेंज मेरा पूरा हो, फिर मुझे अच्छे कमेंट्स आए कि अच्छा किया, वो चाहती हूँ मैं जो मैगी को पसंद करते हैं खाना, उनको जरूर मन कर रहा हो मेरे को देखे खाते हुए, क्योंकि मैगी एक ऐसी चीज है ना जो मोस्ट ऑफ द लोग पसंद करते हैं। गर्ल्स तो बहुत करती हैं। गाइस, जब मैं हॉस्टल में थी उस टाइम, आप बिलीव नहीं करेंगे, कॉलेज से आती हूँ पहले सीधे मैगी। बाकी हम दूर गए, पहले मैगी खाते थे हम लोग। आप थोड़ा कम करिए, मतलब बहुत ज्यादा नहीं, कम खाती हूँ।
स्वेटिंग आनी शुरू हो गई है फेस पे। अब लग रही है मिर्ची तेज। आप देख रहे हो स्वेटिंग स्वेटिंग। हिचकी का तो पता नहीं आएगी नहीं आएगी, पर गर्मी लगनी स्टार्ट हो गई है। अब लगने लगी बहुत मिर्ची, बहुत तीखा है। मुझे नहीं लग रहा कि मुझे आज भी हिचकी आएगी, जैसा कि खाते मुझे कोई फीलिंग नहीं आ रही हिचकी की। सॉरी मेरे फ्रेंड्स, आधे से ज्यादा मैं खा चुकी हूँ, तो मुझे लग नहीं रहा हिचकी आने वाली है। लास्ट टाइम की तरह ही हो रहा है बिल्कुल। लास्ट टाइम भी ये हुआ था, मैंने सारी लास्ट टाइम पूरी मैगी फिनिश कर ली थी, पर मुझे हिचकी नहीं आई थी। आज भी सेम कंडीशन है, ऐसे मुझे लग रहा है कि आज ही मुझे हिचकी नहीं आएगी। सो थैंक यू सो मच मेरी वीडियो को देखने के लिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। नहीं आएगी मुझे हिचकी, सॉरी। मैंने तीसरी वीडियो डाली है, आज फिर ट्राई किया कि मेरे को आ जाए, क्योंकि मेरे को बहुत कमेंट्स आते हैं, पर नहीं आएगी। तो चलिए गाइस, थैंक यू सो मच। मैं और नहीं खा सकती, बहुत तीखी हो रही है, अब कंट्रोल नहीं हो रहा, मुझसे पानी पीने जा रही हूँ। थैंक यू सो मच गाइस मेरी वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय बाय।